गाइस दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ये जियो नेक्स्ट का फ़ोन है। इसमें चार्जिंग नहीं चल रही है। इसमें चार्जिंग पोर्ट बदलना है। तो खोलते हैं। ये बैटरी हमने निकाल लिए। इसमें चार्जिंग जैक चेंज करना है। इसको रिमूव करेंगे। ये हमारा जैक निकल गया। ये बोर्ड हमारा निकल चुका है, चार्जिंग सीसी बोर्ड। अब इसकी चार्जिंग जैक निकालेंगे। ये हमारा जैक पीसीबी में लग चुका है। अब इसको निकालते हैं। ये हमारा चार्जिंग जैक निकल चुका। इसको अच्छी तरह साफ करेंगे। इसमें थोड़ा पेस्ट लगाएंगे, इसको रंगा पड़ेंगे। इसके ऊपर रंगा लगा देंगे जिससे पेन टूटे नहीं। पेन को अच्छी तरह रंग लगाएंगे, कोई भी प्रिंट आपस में जुड़े ना। साफ करना होता है। हमारा जैक कंप्लीट हो गया। अब इसको फ़ोन में लगा के, ये हमारा जैक कंप्लीट हो गया। अब इसको फ़ोन में लगा के चेक करते हैं। और इस पर बैटरी डाल के चेक करते हैं हमारी चार्जिंग पिन चली है या नहीं। चार्जिंग हमारी चालू हो गई। इस पर सारे पेच लगाते हैं, बांध देते हैं।